हेलो फ्रेंड्स, गवर्नमेंट जॉब रिक्वायरमेंट यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, यानी इसमें फाइनल कट ऑफ और टाइपिंग टेस्ट की स्पीड के बारे में बात करेंगे। और जो आपका कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट होने वाला वो तो क्वालिफाई करना है, उसके कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे, लेकिन उसको क्वालिफाई करना होगा। क्वालिफाई के लिए मार्क्स दे रखे हैं उसमें। तो आज हम बात करेंगे यानी टाइपिंग स्पीड कितनी होनी चाहिए और आपकी फाइनल कट ऑफ क्या रहनी चाहिए। यहाँ पर टाइपिंग के लिए कुछ क्राइटेरिया मैंने रखा है। वो तो इस वीडियो के माध्यम से स्टेप टू स्टेप पूरी जानकारी प्रोवाइड करूंगा। वीडियो को पूरा वॉच करना। और अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है तो सबसे पहले इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको मैं प्रोवाइड करूंगा। और आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा वॉच करना, तब भी आपको समझ में आएगा। और अभी तक आपने टाइपिंग की प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की तो कृपया जरूर टाइपिंग टेस्ट की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि टाइपिंग की स्पीड जितनी अच्छी स्पीड होगी उतने मार्क्स आपको अच्छे मिलने वाले। इसमें कोई कट ऑफ मायने नहीं रखती है। जितनी आपकी स्पीड है तो कट ऑफ को भी, यानी कि जिनके अच्छे मार्क्स है कट ऑफ में, तो उन्हीं को भी आप मार्क्स दे सकते हो। और आपके लिए फिजिकल की डेट भी जारी कर दी गई, यानी 25 फरवरी से सबसे पहले हेड कांस्टेबल के फिजिकल होंगे और बाद में ड्राइवर के और बाद में एडब्ल्यू और टीपीओ के फिजिकल होने वाले हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टेप टू स्टेप पूरी जानकारी प्रोवाइड करूंगा। वीडियो को ध्यान से और पूरा वॉच करना। पूरी जानकारी सटीक और ऑथेंटिक जानकारी है। तो हम टाइपिंग टेस्ट और फाइनल कट ऑफ पर आज चर्चा करने वाले हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो की थोड़ी सी लेंथ लंबी हो सकती है, लेकिन वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखिए क्या स्पीड रहने वाले हैं टाइपिंग की और कितने मार्क्स मिलेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल टाइपिंग टेस्ट 2023। वैकेंसी 2022 की है, लेकिन आपका टाइपिंग टेस्ट और फिजिकल आपका 2023 में होने वाला है। और आप फिजिकल वाली स्टेप क्लियर कर लेते हो तो आपके लिए टाइपिंग टेस्ट रहेगा। और फिजिकल में कोई स्टूडेंट डिस्क्वालीफाई होता है, यानी फिजिकल की प्रिपरेशन नहीं कर रहा है, तो ये टाइपिंग टेस्ट में नहीं पहुंच पाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर तो ये देखिए हमारी कट ऑफ रही है, यानी जो फिजिकल और ट्रेड टेस्ट के लिए कट ऑफ है, जो 20 गुना स्टूडेंट क्राइटेरिया में आते हैं, पोस्ट के 20 गुना अराउंड में स्टूडेंट आते हैं, उनको क्वालिफाई किया गया है यहाँ पर। यानी यूआर की 71 है, ओबीसी की 66 है, ईडब्ल्यूएस की 66 है, और एससी की 62 है, और एसटी की 55 है। ये फीमेल्स की कट ऑफ है। लेकिन ये इतने स्टूडेंट 10,397 स्टूडेंट यानी मेल पास हैं, और ये 5,556 हमारी सिस्टर और महिलाएं इसमें पास है। तो ये कट ऑफ इस टाइपिंग टेस्ट के मार्क्स को लेकर कोई मायने नहीं रखती है। ये कोई मायने नहीं रखती है कट ऑफ कितनी हो, ये तो सिर्फ ओनली फॉर 20 गुना अराउंड में जो स्टूडेंट आए हैं उन्हीं के लिए ये कट ऑफ डिसाइड हुई है। भाई ये कट ऑफ रही है लास्ट कट ऑफ, यानी 20 गुना स्टूडेंट हमने पोस्ट 2 के अराउंड में पास किए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये क्राइटेरिया हम समझते हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो यहाँ बात करेंगे, टाइपिंग टेस्ट होने वाला है आपका 10 मिनट के लिए। मात्र 10 मिनट का ही खेल होने वाला है। और कम से कम आपकी स्पीड है ना 30 वर्ड पर मिनट तो होना जरूरी है। यानी आपकी अच्छी स्पीड है तो बहुत अच्छी बात है, यानी आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, लेकिन 30 वर्ड पर मिनट और 25 वर्ड पर मिनट स्पीड होना चाहिए कम से कम पास होने के लिए। और टाइपिंग टेस्ट होने वाला आपको एक पेज दिया जाएगा और कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको यानी कि पेज दिया जाएगा, और पेज के माध्यम से आपकी टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। और इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में 400 शब्द 10 मिनट में, या 2000 स्ट्रोक एक, यानी 5 स्ट्रोक में एक शब्द होता है ऑलरेडी। तो यानी 400 शब्द होने वाले हैं, इनको 10 मिनट में आपको टाइपिंग करना है। और हिंदी की बात करें तो यानी 350 शब्द या 1750 स्ट्रोक, यही 5 स्ट्रोक होता है तो एक वर्ड होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पर टाइपिंग की स्पीड के बारे में बात करेंगे। पूरी स्टेप टू स्टेप के लिए जानकारी प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करें, यानी अगर आपकी स्पीड 30 वर्ड पर मिनट से कम है तो वो स्टूडेंट डिसक्वालीफाई होगा, यानी टाइपिंग की स्पीड देने ही नहीं जाए। यानी कि वो जाए तो ये देख सकता है कि हाँ हमारी टाइपिंग होगी नहीं होगी, किस प्रकार हो सकती है, लेकिन 30 वर्ड से कम है तो वो डिसक्वालीफाई होगा, उसको कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे और उसको बाहर कर दिया जाएगा। और फिर जिस स्टूडेंट की यानी कि 30 वर्ड पर मिनट से थोड़ी सी ज्यादा है
उसकी स्पीड यानी 31 यानी 30 वर्ड पर मिनट स्पीड है, सॉरी 30 वर्ड पर मिनट स्पीड है उस स्टूडेंट की, तो यानी एक्यूरेसी अच्छी है और 30 वर्ड पर मिनट स्पीड अच्छी है, तो यानी उसको 10 मार्क्स मिलेंगे इसमें। और फिर यानी कि बात करें यानी कि 31 से 30 वर्ड यानी 31 से सॉरी यहाँ पर 35 है, 31 से 35 वर्ड के बीच में है तो उसको 12 मार्क्स मिलेगा, यानी इसकी स्पीड है 31 से 35 वर्ड के बीच में तो उसको 12 मार्क्स मिलेगा। और 36 से 40 वर्ड पर मिनट है तो उसके लिए 15 मार्क्स मिलेंगे। और 41 से यानी 41 से ये स्पीड बात करें 41 से 45 वर्ड पर मिनट है तो उसको 18 मार्क्स मिलने वाला है। और जिन स्टूडेंट की 46 से 50 वर्ड पर मिनट है उसको 21 मार्क्स मिलने वाला है। और 50 वर्ड से ज्यादा है उसकी स्पीड यानी कि 51 भी है तो उसको पूरे 25 मार्क्स मिलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये तो हो गई यानी इंग्लिश की टाइपिंग, ये तो हो गई आपकी इंग्लिश की टाइपिंग। और इस अराउंड में मार्क्स मिलेंगे 25 मार्क्स जब भी मिलेंगे आपको, यानी 25 मार्क्स का आपका यानी ये ट्रेड टेस्ट होने वाला है, टाइपिंग टेस्ट है जो ये 25 मार्क्स का होने वाला है। और इस ये स्पीड जितनी अच्छी स्पीड है जितने अच्छे मार्क्स मिलेंगे आपको, यानी स्पीड पर मेंटेन करेगा कितनी स्पीड है तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो ये चॉइस मल्टीपल है, यानी आपने इंग्लिश चॉइस कर रहा है तो इंग्लिश में होगी, हिंदी चॉइस कर रहा है तो हिंदी में टाइपिंग होगी। तो आपको वीडियो के लास्ट में एक फाइनल कट ऑफ भी डिवाइडेशन करूंगा, यानी ये कट ऑफ रहेगी आपकी फाइनल। वीडियो को पूरा वॉच करना। हिंदी के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, हिंदी के स्टूडेंट ऑलरेडी कम रहते हैं लेकिन थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। 25 वर्ड से कम है तो वो डिस्क्वालीफाई होगा। और जिनकी 25 वर्ड पर मिनट स्पीड है उसको यानी कि 10 मार्क्स मिलने वाला है, 10 मार्क्स मिलेगा। यानी कि यहाँ पर कोई बंदा है यानी यूआर कैटेगरी से कोई स्टूडेंट है उसके 71 मार्क्स बन रहे हैं, 71 यानी सॉरी 71 पर कट ऑफ है यानी 72 मार्क्स बन रहे हैं, यानी कट ऑफ के अराउंड में मार्क्स बन रहा है। और 10 मार्क्स यानी उसने स्पीड ही उनकी 25 वर्ड पर मिनट स्पीड है तो 10 इसमें ऐड कर दिया तो उसके 82 मार्क्स हो गए। और 82 और उसके पास कोई एडिशनल डिग्री है, कोई अच्छी डिग्री है तो उसके 1-2 मार्क्स हो गए, तो यानी कि ये 84 मार्क्स हो गए। तो इस प्रकार इस स्टूडेंट को कट ऑफ के राउंड में डिसाइड किया जाएगा कि जिस स्टूडेंट की यानी कि 26 से 30 वर्ड पर मिनट है हिंदी में तो उसको 12 मार्क्स, और 31 से 35 वर्ड है उसको 15 मार्क्स, और 36 से 40 वर्ड पर मिनट है तो उसको 18 मार्क्स, और 41 से 45 वर्ड है तो 21 मार्क्स, और 45 प्लस है तो उसको 25 मार्क्स। इस अराउंड में मार्क्स मिलने वाले टाइपिंग टेस्ट में, यानी आपकी जितनी अच्छी स्पीड है और जितनी अच्छी एक्यूरेसी है तो आपको उसी अनुसार मार्क्स मिलने वाला है। ये 10 मिनट का टाइम मिलेगा आपको, और 10 मिनट में जितने यानी आपको 45 वर्ड पर मिनट स्पीड है आपकी, इससे ज्यादा स्पीड है तो आपको 25 मार्क्स मिलने वाला है। और जिस स्टूडेंट के ये जानकारी समझ में नहीं आई कि 2000 स्ट्रोक यानी कि 5 स्ट्रोक होते हैं तो उस तो 1 वर्ड होता है, इस प्रकार होगा। तो ये तो जानकारी हो गई स्पीड टेस्ट को लेकर। अब बात करते हैं यानी कि आपकी कट ऑफ क्या रहने वाली है। देखिए भाई स्टूडेंट, जितने भी मेरे भाई और बहन देख रहे हैं, यानी फाइनल कट ऑफ के बारे में हम बिल्कुल भी यानी कि अंदाजा नहीं लगा सकते, बिल्कुल भी हम यानी फाइनल कट ऑफ के बारे में बिल्कुल भी नहीं बता सकते, क्योंकि इसके लिए मैं सॉरी और माफ़ी चाहता हूँ। वीडियो को अब पूरा ध्यान से सुने, क्यों मैंने माफ़ी मांगी और क्यों सॉरी बोला। क्योंकि किसी स्टूडेंट यानी कि कोई स्टूडेंट है, सपोज कीजिए उसका नाम राजू है और उसके 72 मार्क्स है इसमें, और अगर उसकी टाइपिंग स्पीड यानी 50 वर्ड पर मिनट से अच्छी है, यानी 51 वर्ड पर मिनट स्पीड है उनकी, 51 वर्ड पर मिनट स्पीड है, उसको 25 मार्क्स मिल गए। 25 भाई ऐड कर दो इसमें। और जो हेड कांस्टेबल में क्वालिफाई हुए हैं उनके पास एडिशनल डिग्री है, वो भी किसी न किसी स्टूडेंट के यानी कि बात करें तो 80% स्टूडेंट के पास एडिशनल डिग्री है, बीए बीकॉम ऐसी फर्स्ट डिग्री ये डिग्री है, तो उन्हीं के 1-2 मार्क्स उनको मिलने वाले हैं। तो यानी इसमें 1 मार्क्स यानी प्लस 2 मार्क्स और ऐड कर दो। ये यूआर कैटेगरी का है राजू नाम का स्टूडेंट, तो 72 और प्लस 25 प्लस 2 ये हमें काउंट करना है, तो उसके ऑलरेडी मार्क्स हो गए 98।
समझ रहे हो मेरी बात को? यानी उसके ऑलरेडी मार्क्स हो गए 98 मार्क्स हो गए, सॉरी 99 मार्क्स हो गए उनके। तो ये बताइए कि मेरे को जिस स्टूडेंट के ये मान लीजिए 75 मार्क्स बन रहे हैं, यानी 80 मार्क्स की चर्चा करो, 80 मार्क्स बन रहे हैं और उसकी स्पीड यानी 12 यानी 31 वर्ड पर मिनट की स्पीड है या 31 से 35 के बीच में है, तो उसको 12 मार्क्स मिले तो वो तो 92 ही है। वो इस स्टूडेंट को कब कवर करेगा? तो इसी के अनुसार इसमें आपकी स्पीड अच्छी है तो आपके मार्क्स अच्छे मिलेंगे। तो आपको यानी कि अच्छे अच्छे मार्क्स बन रहे हैं, इस कट ऑफ से भी अच्छे मार्क्स बन रहे हैं जिन स्टूडेंट के, और जिसकी टाइपिंग स्पीड कमज़ोर है तो वो स्टूडेंट इन्हीं को मार्क्स दे सकते हैं। जिसकी टाइपिंग स्पीड अच्छी है, मार्क्स कम है, कट ऑफ के अराउंड भी मार्क्स है, तो वो जितने अच्छे मार्क्स है उन्हीं स्टूडेंट को मार्क्स दे सकता है। चलिए फ्रेंड्स, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जब तक आपका दिल्ली पुलिस में फाइनल सिलेक्शन नहीं हो तब तक आपका जो भी नोटिस आएगा, जो भी ऑथेंटिक जानकारी होगी, सबसे पहले इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करूंगा। मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि आपको सर कैसे पता 25 जनवरी को जिस भी स्टूडेंट ने एग्जाम क्वालिफाई किया, यानी कि ये 10,000 और ये, तो यहाँ बात करेंगे यानी 17,000 स्टूडेंट एक्स सर्विस में होने वाले सभी 17,000 स्टूडेंट के अराउंड में आपके स्टूडेंट है सभी। उसमें से किसी के यानी कि आस पड़ोसी रिश्तेदार कोई भी रिक्रूटमेंट में काम करता है तो उनको पूछना कि रिक्रूटमेंट में क्या चल रहा है, वो आपको पूरी जानकारी प्रोवाइड कर देगा। अगर वो कहीं दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल है, कोई अन्य डिपार्टमेंट में है, दिल्ली पुलिस में बटालियन में है तो नहीं पता है, रिक्रूटमेंट में काम करता है उनको सब पता रहता है अब क्या चलेगा रिक्रूटमेंट में, अब किसका प्रोसेस चल रहा है। तो यानी कि आपके 25 जनवरी होने वाली है जो फिजिकल की डेट, तो ये ऑथेंटिक की जानकारी मान लेना। और जो स्टूडेंट फिजिकल की प्रिपरेशन कर रहे हैं दिन भर सोते रहिए, वो नहीं करना है। दिन भर आप टाइपिंग की अच्छी स्पीड करोगे तो आपको जिस इस राउंड में अगर मार्क्स हैं तो भी आप यानी कि फाइनल सिलेक्शन ले लोगे इसमें। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतनी बात करते हैं। और आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए फ्रेंड्स, धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।